हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग। सो आज हम लोग आए हैं अपने मेडिकल के लिए प्लांट देखने के लिए, और कितना अच्छा लगा, इतना हरा भरा जगह में आना। और मेरा बहुत टाइम से मन था कि मैं आऊँ करके। सो गाइस, आप लोग भी देखिए, तो प्यारा नज़ारा है, आप देख सकते हैं चारों तरफ हरियाली हरियाली है। और वहाँ पे देखिए रोज, ये रोज का फ्लावर कितना प्यारा लग रहा है। वाह, अमेजिंग! देख सकते हैं आप कितना प्यारा व्यू है, कसम से। वाह, लुकिंग सो ब्यूटीफुल। देखिए नज़ारा को, कितना सुंदर लग रहा है। वाह, वाकई में कहते हैं ना कि सच में हमको प्रकृति के साथ भी रहना चाहिए, प्रकृति के टच में रहना चाहिए। और सीरियसली अगर सच में अगर आप प्रकृति के साथ रहते हैं तो आपको एक अलग से खुशी भी महसूस होता है। सो गाइस, आप देख सकते हैं क्या प्यारा व्यू है, नज़ारा भी काफ़ी अच्छा है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो एक वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा गाइस। थैंक्स फॉर वॉचिंग।